नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं माय यूट्यूब चैनल लट्टू इंफो। आज का वीडियो एक रॉयल एनफील्ड हिमालय हमारे पास है, जो कि उससे पहले एक वीडियो बन चुका है, जो कि उसका सस्पेंसर से नॉइज आ रहा था। जो कि अभी जो नॉइज आ रहा है वो चलिए हम लोग देखते किस जगह से आ रहा है। उससे भी अजीब सा नॉइज है। चलिए आइए हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले नॉइज आप लोग को सुना देते, चलिए इसके बाद वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, नॉइज आ रहा है जो कि इसमें बैठा है, जो कि हम लोग इसको दबाएंगे तो नॉइज इधर से आवाज़ आता था, जो कि अभी कट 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 सा आवाज आ रहा है। देखिए स्विंग आर्म का आवाज नहीं है, वो आपका जो मोनशॉक है उसका रियर मोनशॉक का आवाज आ रहा है। चलिए हम लोग को कितना खोलना पड़ेगा ये बाइक आप लोग देख ले रहे हैं। देख रहे कितना आवाज आ रहा है, कट कट से नॉइज आ रहा है। और जो कि उसका जो स्विंग आर्म का नॉइज रहा था उसमें आपको वीडियो के क्लिप में अलग से साइड में थोड़ा दिखा देंगे जो स्विंग आर्म का आवाज क्या है। लग रहा है कोई चीज यहाँ पे टूट रहा है, देख रहे होंगे। देखिए दोस्तों, वीडियो बिना ना देरी करते हुए चलिए हम लोग काम स्टार्ट करते हैं। चलिए थोड़ा जो खोलने का जो प्रोसेस रहेगा वो थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड में होगा या टाइम लेस में होगा, दोनों में से एक में। चलिए शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, ये शॉकर निकालने के लिए क्या क्या करना पड़ेगा, ये पूरा एयर फिल्टर बॉक्स, ऊपर का पूरा बैटरी वगैरह सब निकालना पड़ेगा। आप लोग देखते रहिए वीडियो, तभी जाके कुछ सीखने को मिलेगा। देखिए दोस्तों, ये रहा सॉकर, ये देखिए ये रहा सॉकर, देख रहे होंगे। ये मोनोशॉक का सॉकर, ये खोलना पड़ेगा हम लोग को। देखिए दोस्तों, ये रहा मोनोशॉक निकल चुका है। देखते हैं मोनोशॉक में आवाज़ है कि नहीं है। उसके बाद इसको पूरा टोटली ग्रीस लगा के देखेंगे नॉइज़ आ रहा है या नहीं आ रहा है, ठीक है ना। चलिए काम को स्टार्ट करते फिर दोबारा। ये रहा दोस्तों, इसको लगा रहे हैं सॉकर को।
काम तो हो चुका है पूरा, ठीक है। आप लोग देखे होंगे वीडियो को प्रॉपर्ली, क्या चीज़ का साउंड आ रहा था, अगले वाला क्या चीज़ का साउंड, तो ये अलग साउंड है, ठीक है। वो वाला सस्पेंशन का साउंड नहीं है, वो अलग साउंड है। सस्पेंस का आवाज़ तो जो साइड स्टैंड में था कौच ची करके आवाज़ है, तो वो साइड स्टैंड का था। और ये वाला था मोनोशॉक का आवाज़ था, जो कि मोनोशॉक का जो टॉप बोल्ट है ऊपर वाला 17 नंबर का, उसका साउंड नॉइस था, ठीक है ना। आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा, 2 वीडियो है, एक है आपका रियर सस्पेंशन का ऊपर है और एक ये रियर आपका मोनोशॉक के ऊपर वीडियो है, ठीक है ना। आप लोग पहले कंफ्यूज हो जाएंगे, ये एक ही वीडियो बंदा क्यों 2 बार डाल रहा है, वो 2 वीडियो नहीं है, एक वीडियो सस्पेंशन का है, एक वीडियो मोनोशॉक का है, ठीक है। चलिए आप लोग देखिए जो पहला नॉइज क्या था, अभी क्या नॉइज है, चलिए आइए आप लोग वीडियो में दोबारा देख लीजिए। देख रहे हैं दोस्तों, कोई नॉइज ही नहीं है, जो कि ऐसा नॉइज आ रहा था लगता है कि टूट गया यार, लग रहा कहीं पे जो वेल्डिंग कहीं पे जो जॉइंट रहता है ना कट गया, उस टाइप का नॉइज आ रहा था। देखिए अब कोई नॉइज ही नहीं है, देखिए कोई नॉइज ही नहीं है, ठीक है ना। देखिए कोई नॉइज नहीं है। देखिए दोस्तों वीडियो तो पूरा प्रॉपर्ली बनाया है मैंने पूरा, लेकिन आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब नहीं कर रहे, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। अब बेल आइकन को, सब्सक्राइब बटन को क्लिक कीजिए, बेल आइकन को दबा के रखिए, क्योंकि कभी भी बेल आइकन को दबा के रखेंगे, क्योंकि जब भी मैं वीडियो छोड़ूंगा तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन आएगा मेरे वीडियो का, जो माध्यम से आप लोग जान पाएंगे जो मेरा वीडियो आ चुका है चैनल पे, ठीक है। वीडियो अच्छे लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और मिलते हैं किसी इससे भी अलग वीडियो, इससे अलग बेहतर वीडियो में मिलते हैं। चलिए, थैंक यू।